बनाने जा रहे हैं मसाले वाला गुड़। देसी घी 1 चम्मच, ये सौंफ, जीरा, अजवाइन, काली मिर्च, अदरक जूस, गुड़, थोड़ी सी जैगरी पाउडर डालें। 1 चम्मच दिखाया था, अभी इसमें ये मसाले डाल देंगे। अदरक जूस डालेंगे, अब ये सारा हमारा मेल्ट हो गया। इसमें थोड़ी सी डालेंगे जैगरी पाउडर, काली मिर्च। ये गुड़ हमारा तैयार हो गया है। जब हल्का गर्म होगा तो आपने ऐसे इसको सेट करके रख देना है, प्लेट को ग्रीस करके, और अपनी मर्जी के हिसाब से पीसेस काटने हैं, क्योंकि ठंडे में नहीं कटेंगे पीसेस, इसलिए हमें पहले ही काटने हैं। देखिए हमने पीसेस इसके काट दिए हैं। जब ठंडा होएगा तो इसको पीसेस को अलग करके अपना रख लेंगे स्टोर।